ओ माय गॉड, यहाँ पे देखो कितनी सारी गाड़ियां हैं। ये देखो, ओ ये देखो कितनी सारी गाड़ियां यहाँ पे रखी हुई हैं। ये देखो, ओ माय गॉड, ये देखो हमारे पास ट्रैक्टर है। और ये देखो यहाँ पर भी एक ट्रैक्टर है। ये देखो रेड वाला, एंड यहाँ पे है ग्रीन वाला टाली वाला ट्रैक्टर। चलो इसको डालते हैं इसमें पानी के अंदर। ये देखो, वाह, ये देखो पानी के अंदर चला गया है मेरा ट्रैक्टर। ये देखो इसको यहाँ पे धुलेंगे अच्छे से। ये देखो पानी के अंदर पड़ा हुआ है मेरा ट्रैक्टर। चलो और लेकर आते हैं। ये देखो, ओ ये देखो हमारा है ये वाला जेसीबी। ये देखो जेसीबी देखो कितनी प्यारी है, येलो कलर की। ओ माय गॉड, इसका ड्राइवर यहाँ बैठा हुआ है। ये देखो यहाँ पे ड्राइवर बैठता है। ये देखो गाइस, ये देखो ड्राइवर बैठा है। चलो इसको भी डालेंगे पानी में और धुला के लाएंगे। ये देखो, ये देखो पहले से ट्रैक्टर इसमें पड़ा है। ओ माय गॉड, ये देखो इसको भी मैंने डाल दिया पानी के अंदर। ये देखो दोनों इसमें तैर रहे हैं। और लाएंगे इस वाले एरोप्लेन को। ये देखो ये कितना प्यारा एरोप्लेन है। ये देखो गाइस कितना प्यारा है, यहाँ पे पंखी लगी हुई हैं। ये देखो कैसे घूम रहा है, तो इसको भी डालेंगे। चलो एरोप्लेन तुम भी चलो इसके अंदर। ये देखो ये भी आ गया पानी के अंदर। ये देखो ये एरोप्लेन भी इसके अंदर पानी के अंदर चला गया, वाइट कलर का है। ये देखो कितना प्यारा एरोप्लेन। ये देखो वाइट, ओ माय गॉड, ये देखो इसके अंदर सारा पानी चला गया है। चलो इसके ऊपर अच्छे से डाल देते हैं पानी के। ये देखो ये तो इसमें डूब रहा है। ओ माय गॉड, ये देखो एरोप्लेन भी इसके अंदर चला गया है। तो दूसरा लेकर आते हैं अभी। ओ ये देखो यहाँ तो है इस आयरन मैन। ये देखो ये बाबू यहाँ पे क्या ढोलक बजा रहा है। ये देखो इसको भी पानी के अंदर डाल देंगे। ये देखो, वाह, ये तो इसमें डूब रहा है। ये देखो इसके अंदर चला गया है। वाह, ये तो इसमें तैर रहा है। ये देखो इसके अंदर ढोलक बजा रहा है। तुमको अच्छे से धुल देंगे। ये देखो, वाह, ये देखो इसके अंदर भी ढोलक बजा रहा है। चलो ये देखो, वाह, वेरी नाइस। ये देखो इसके अंदर भी ढोलक बजा रहा है। ये देखो छोटा, ये देखो, वाह, चलो तुमको भी इसके अंदर डाल देंगे। और दूसरा लाते हैं। ओ माय गॉड, ये देखो यहाँ पे तो दो दो बेबी पड़ी हुई हैं। ये देखो एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। चलो इनको भी लेकर चलते हैं, उसी में डाल देंगे। ये देखो, चलो बेबी तुमको भी इसमें डाल देंगे। ये देखो पानी के अंदर जा रहे हैं। चलो इनको भी धुल देंगे इसके अंदर। ये देखो, अरे बेबी तो डूब रही है, बचाओ बचाओ इसको। ये देखो, वाह, ये देखो ये वाली बेबी नहीं डूब रही हैं। ये देखो इसके अंदर से पानी निकल गया। चलो इसको पानी में डुबाते हैं। ये देखो, वाह, ये देखो इसको भी मैंने पानी में डाल दिया है। ये देखो दोनों बेबी इसमें तैर रही हैं। चलो तुम लोग यहीं बैठो। वाह, और आपको दिखाएंगे। ये देखो और लेकर आते हैं गाइस। ये देखो हमारे पास तो जेसीबी भी है। जेसीबी येलो कलर की कितनी प्यारी है। चलो जेसीबी को भी उठा के पानी में डालेंगे। ये देखो जेसीबी को इसमें पानी में डाल दिया। जेसीबी तो तैरने लगी। ये देखो जेसीबी में कितनी मिट्टी लगी हुई है। ये देखो अभी अच्छे से साफ कर देंगे जेसीबी को। ये देखो जेसीबी भी इसके अंदर चली गई है। और यहाँ से इसको पानी में डालेंगे। ये देखो गाइस जेसीबी कितनी प्यारी लग रही है। वाह, ये तो बिल्कुल नई हो गई है मेरी जेसीबी। ये देखो, वाह, बहुत प्यारी जेसीबी हो। चलो दूसरा लेकर आते हैं। ओ माय गॉड, ये देखो हमारे पास टिमटिम भी यहाँ पे रखा हुआ है ग्रीन कलर का। ये देखो, वाह, ये टिमटिम तो बहुत प्यारा है। चलो टिमटिम को लेकर चलते हैं। ये देखो, वाह, ये देखो, अरे ये भी चला गया टिमटिम। वाह, ये देखो टिमटिम के लिए तो जगह ही नहीं बची। टिमटिम तो डूब जा रहा है। ये देखो, वाह, इसके अंदर बैठा है। ये देखो इसका हैंडल निकल गया है। चलो टिमटिम को भी यहीं रख देते हैं। ये देखो टिमटिम को कितना प्यारा लग रहा है ग्रीन कलर का। इस पर भी पानी डालते हैं। ये देखो टिमटिम, चलो टिमटिम तुम बाहर जाओ। ये देखो टिमटिम बाहर आ गया। अरे ये क्या, ये ओ माय गॉड, ये देखो टिमटिम तो बहुत प्यारा लग रहा है। चलो इसको भी लेकर चलते हैं। ओ माय गॉड, ये देखो यहाँ पे हमारे पास नाव भी है। ये देखो नाव जाएगी इसके अंदर। वाह, ये देखो नाव इसके अंदर जा रही है नाव। ये देखो, वाह, ये देखो कितनी प्यारी नाव है। नाव तो इसमें तैरने लगी है। ये देखो नाव तुम इसके अंदर बैठो। ये देखो सबसे प्यारी नाव है हमारी। ये देखो, वाह, नाव तुम बहुत प्यारे हो। ये देखो, चलो इसके अंदर इसको धुल देते हैं। चलो नाव, ये देखो पानी डालेंगे। ये देखो बहुत सारे इसके अंदर पड़े हैं टॉयज। ये देखो, वाह, अरे तुम इसको निकालेंगे। ये देखो गाइस, ये देखो अच्छे से इसको धुल देंगे। चलो दूसरा लेकर आते हैं।
ये देखो हमारे पास ऑरेंज कलर की जेसीबी है, जेसीबी को भी इसमें डाल देंगे। ये देखो ऑरेंज कलर की जेसीबी कितनी प्यारी है, चलो इसको भी धुल देंगे। ये वाली जेसीबी बहुत प्यारी है, ये देखो ये वाली जेसीबी देखो कितनी प्यारी है, इसको भी इसमें डाल देंगे और अच्छे से धुल देंगे गाइस। ये देखो कितनी प्यारी जेसीबी है, वाह। इसमें तो चुटकी है और छोटा भीम भी है, ये देखो इसमें तो चुटकी और छोटा भीम भी है। चलो इसको भी धुल देंगे। चलो दूसरा लेकर आते हैं आप। ये देखो हमारे पास तो रेलगाड़ी भी है, रेलगाड़ी तुम यहाँ चलो। ये देखो ये वाली रेलगाड़ी तो बहुत प्यारी है, ये देखो वाह। ये रेलगाड़ी देखो इसमें ग्रीन है, ऑरेंज है और येलो है एंड यहाँ तो पिंक भी है। ये देखो अपनी इसको भी नहला देंगे। ये देखो कितनी बड़ी रेल है, वाह रेल तुम बहुत प्यारे हो। चलो दूसरा लेकर आते हैं। ये देखो मेरी बस आ गई है, बस तुम बहुत प्यारे हो। ये देखो बस के अंदर कौन बैठा हुआ है, इसमें तो बहुत सारे कार्टून रखे हुए हैं। ये देखो इसके अंदर तो छोटा भीम भी है, चलो इसको धुल देते हैं अच्छे से। वाह ये देखो बस भी इसके अंदर चले गए। ये देखो कितने सारे टॉयस इसके अंदर हैं, ये देखो वाह इसमें तो बहुत सारे टॉयस है। चलो इनको बाहर निकालते हैं। तो बच्चों बाय बाय, मिलते हैं।